प्लास्टिक की गरारी अगर इस कंडीशन में होगी तो ये आवाज़ नहीं करेगी। अगर लोहे की गरारी इस कंडीशन में होगी तो ये बहुत ज़्यादा साउंड करेगी। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, ये 150 सीसी लोडर रिक्शा है। ठीक है, तो इसका हमने जो साइड क्लच कवर है वो हमने उतारा हुआ है। ठीक है, आप देख सकते हैं क्लच बॉक्स भी उतारा हुआ है। ठीक है, और सेंट्रीफ्यूगल ऑयल कुप्पा भी उतारा हुआ है। तो मैंने सोचा कि आपको एक बात बताता हूँ चलूँ, ताकि आपका ये जो नॉलेज है उसमें इजाफा हो सके। कभी आपने सोचा है कि ये जो प्लास्टिक की गरारी है, ठीक है, इंजन के अंदर जो जितनी भी चीज़ें हैं वो सब लोहे की हैं, तो ये गरारी जो है ये प्लास्टिक की क्यों है? ठीक है, जितनी भी गरारीज हैं इंजन के अंदर आप चेक कर सकते हैं, सब लोहे की हैं। ठीक है, ये जो गरारी है ये प्लास्टिक की क्यों है? तो पहले दोस्तों मैं आपको पहले बता दूं कि ये प्लास्टिक की क्यों है। जितनी भी नॉन यूरो बाइक्स हैं, ठीक है, 2012 मॉडल से पहले की बाइक हैं, ठीक है, उनके अंदर लोहे की गरारी, ठीक है, इंस्टॉल होकर आती थी। तो फिर उसके बाद जब यूरो आई है, ठीक है, तो यूरो में फिर प्लास्टिक की गरारी न्यू इंस्टॉल होकर आई है। तो वो उन्होंने इसलिए की है, मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये गरारी के टिथ हैं, इनके अंदर आप प्ले चेक कीजिएगा। ये आपने प्ले चेक की है, ठीक है। दूसरी प्ले ऑयल पंप का ये जो रॉड है, ठीक है, ये इस गरारी के अंदर ये कट पड़ जाता था। अगर ये लोहे की होगी, ठीक है, तो जब इसके जो टिथ हैं इनके अंदर प्ले आ जाएगी और गरारी का ये जो होल है ये कट जाएगा। ये जो रॉड है ऑयल पंप वाला, ये इसको दागी कर देगा, इस होल को। तो फिर जब आप बाइक को स्टार्ट करेंगे या एक्सीलेटर देंगे तो ये कूं कूं की आवाज़ करेगी। ठीक है, तो ऐसा लगेगा ये जो छोटी गरारी है, ठीक है, ये आवाज़ कर रही है, मगर ये आवाज़ नहीं कर रही होती। ये जो ऑयल पंप वाली गरारी है ये डैमेज हो जाने की वजह से आवाज़ देना स्टार्ट कर देती है। तो मेरा मकसद यही था कि मैंने सोचा ये क्लच कवर उतरा हुआ है तो मैं आपको बता दूं, ठीक है, कि शायद आपके नॉलेज में इजाफा हो सके। कुछ लोग तो वैसे भी जानते होंगे, ठीक है, जो जानते हैं वो वीडियो को स्किप करके आगे जा सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।